नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक टू द चैनल द रेल यात्री। आज के वीडियो में मैं आपको ट्रेन नंबर 17006 रक्सौल हैदराबाद एक्सप्रेस के बारे में जानकारी दूंगा। इस वीडियो में मैंने इस ट्रेन के रूट, ये ट्रेन कब चलती है, कौन कौन से स्टेशनों पर रुकती है, कितनी देर रुकती है, इस ट्रेन में आपको कौन कौन सी सुविधाएं मिल जाएंगी, इस प्रकार की सारी जानकारी मैंने इस वीडियो में दी हुई है। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप मेरे YouTube चैनल द रेल यात्री को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरे नए और लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक आते रहें। इस वीडियो की रिक्वेस्ट की है हमारे सब्सक्राइबर शोहरत शेख जी ने। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में आगे बढ़ते हुए मैं आपको ट्रेन नंबर 17006 रक्सौल हैदराबाद एक्सप्रेस के बारे में जानकारी देता हूँ। ये ट्रेन बिहार के रक्सौल जंक्शन से तेलंगाना के हैदराबाद डेक्कन नामोपल्ली तक चलती है। ये ट्रेन हफ्ते में एक दिन हर रविवार को रक्सौल जंक्शन से रात 3:15 पर चलती है। इस ट्रेन को रक्सौल जंक्शन से हैदराबाद तक के 2159 किलोमीटर के डिस्टेंस को पूरा करने में 44 घंटे का समय लगता है। इस पूरी जर्नी में ये ट्रेन 28 स्टेशनों या हॉल्टों पर रुकते हुए हैदराबाद पहुंचती है और इस ट्रेन की एवरेज स्पीड 49 किलोमीटर प्रति घंटे की होती है। अब मैं आपको इस ट्रेन की केटरिंग या फिर खानपान से संबंधित जानकारी देता हूं। इस ट्रेन में पेंट्री कार नहीं होती है, लेकिन इस ट्रेन में आपको ऑनबोर्ड केटरिंग और ई केटरिंग की सुविधा मिल जाएगी। इस ट्रेन में आपको तत्काल की सुविधा मिल जाएगी, लेकिन इस ट्रेन में प्रीमियम तत्काल वाली श्रेणी नहीं होती है, इसीलिए आपको वो सुविधा इस ट्रेन में नहीं मिलेगी। अब मैं आपको इस ट्रेन के लोकोमोटिव के बारे में जानकारी देता हूँ। ये ट्रेन दोनों टाइप के लोकोमोटिव, डीजल लोकोमोटिव और इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव से चलती है रक्सौल जंक्शन से हैदराबाद तक। ये ट्रेन रक्सौल जंक्शन से बरौनी जंक्शन तक डीजल लोकोमोटिव से चलती है और फिर बरौनी जंक्शन से हैदराबाद तक इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव से चलती है। अब मैं आपको इस ट्रेन के रेक कॉम्पोजिशन या फिर कोच कॉम्पोजिशन के बारे में जानकारी देता हूँ। इस ट्रेन में 6 जनरल क्लास वाले कोच, 10 स्लीपर क्लास वाले कोच, 4 थर्ड एसी क्लास वाले कोच और 1 सेकंड एसी क्लास वाला कोच इस ट्रेन के रेक कॉम्पोजिशन में होता है। दोस्तों, मैंने इस ट्रेन के रेक कॉम्पोजिशन वाला पूरा लेआउट अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बनाया हुआ है, आप वहां से भी देख सकते हो कि इस ट्रेन के रेक कॉम्पोजिशन में कोचेस की पोजीशन क्या होती है। ये ट्रेन रक्सौल जंक्शन से छूटने के आधे घंटे पहले रक्सौल जंक्शन के प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर आकर लग जाती है। इस ट्रेन का रिजर्वेशन चार्ट ट्रेन छूटने के 3 घंटे पहले भारतीय रेल द्वारा बना दिया जाता है। अब मैं आपको इस ट्रेन के रूट के बारे में जानकारी देता हूं कि ये ट्रेन कौन से रूट से होकर हैदराबाद पहुंचती है और इस ट्रेन को कौन कौन से स्टेशनों या हॉल्टों पर रुकना होता है इस ट्रेन की पूरी जर्नी में। जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में ही बता दिया था, ये ट्रेन रक्सौल जंक्शन से हर रविवार को रात 3:15 पर चलती है। इस ट्रेन का पहला हॉल्ट बैरंगनिया, यहाँ पर ट्रेन रात 4:13 पर पहुँचती है और 4:15 पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 2 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का दूसरा हॉल्ट सीतामढ़ी जंक्शन, यहाँ पर ट्रेन रात 4:45 पर पहुँचती है और 4:50 पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 5 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का तीसरा हॉल्ट जनकपुर रोड, यहाँ पर ट्रेन सुबह 5:10 पर पहुँचती है और 5:12 पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 2 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का चौथा हॉल्ट कमतौल, यहाँ पर ट्रेन सुबह 5:32 पर पहुँचती है और 5:34 पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 2 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का पाँचवां हॉल्ट दरभंगा जंक्शन, यहाँ पर ट्रेन सुबह 6:50 पर पहुँचती है और 7 बजे ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 10 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का छठा हॉल्ट समस्तीपुर जंक्शन, यहाँ पर ट्रेन सुबह 8:15 पर पहुँचती है और 8:20 पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 5 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का सातवां हॉल्ट बरौनी जंक्शन, यहाँ पर ट्रेन सुबह 9:20 पर पहुँचती है और 9:40 पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 20 मिनट रुकती है। यहाँ पर डीजल लोकोमोटिव हटाकर इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव अटैच किया जाता है इस ट्रेन में। इस ट्रेन का 8वां हॉल्ट झाझा, यहाँ पर ट्रेन दोपहर 12:30 पर पहुँचती है और 12:35 पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 5 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का 9वां हॉल्ट जसीडीह जंक्शन, यहाँ पर ट्रेन दिन में 1:07 पर पहुँचती है और 1:12 पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 5 मिनट रुकती है।
इस ट्रेन का 10वां हॉल्ट मधुपुर जंक्शन। यहाँ पर ट्रेन दिन में 1:37 पर पहुँचती है और 1:42 पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 5 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का 11वां हॉल्ट चितरंजन। यहाँ पर ट्रेन दिन में 2:26 पर पहुँचती है और 2:28 पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 2 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का 12वां हॉल्ट धनबाद जंक्शन। यहाँ पर ट्रेन दिन में 4:15 पर पहुँचती है और 4:20 पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 5 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का 13वां हॉल्ट बोकारो स्टील सिटी। यहाँ पर ट्रेन शाम 6:20 पर पहुँचती है और 6:30 पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 10 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का 14वां हॉल्ट मुरी जंक्शन। यहाँ पर ट्रेन शाम 7:38 पर पहुँचती है और 7:40 पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 2 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का 15वां हॉल्ट रांची जंक्शन। यहाँ पर ट्रेन रात 8:55 पर पहुँचती है और 9:10 पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 15 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का 16वां हॉल्ट रौरकेला जंक्शन। यहाँ पर ट्रेन रात 12:30 पर पहुँचती है और 12:40 पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 10 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का 17वां हॉल्ट झरसुगुड़ा जंक्शन। यहाँ पर ट्रेन रात 2:18 पर पहुँचती है और 2:20 पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 2 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का 18वां हॉल्ट बिलासपुर जंक्शन। यहाँ पर ट्रेन सुबह 5:25 पर पहुँचती है और 5:40 पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 15 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का 19वां हॉल्ट रायपुर जंक्शन। यहाँ पर ट्रेन सुबह 7:15 पर पहुँचती है और 7:25 पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 10 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का 20वां हॉल्ट दुर्ग जंक्शन। यहाँ पर ट्रेन सुबह 8:25 पर पहुँचती है और 8:30 पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 5 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का 21वां हॉल्ट गोंदिया जंक्शन। यहाँ पर ट्रेन सुबह 10:55 पर पहुँचती है और 10:57 पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 2 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का 22वां हॉल्ट नागपुर जंक्शन। यहाँ पर ट्रेन दिन में 1:40 पर पहुँचती है और 1:50 पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 10 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का 23वां हॉल्ट चंद्रपुर। यहाँ पर ट्रेन दिन में 4:13 पर पहुँचती है और 4:16 पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 3 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का 24वां हॉल्ट ब्लहरशाह जंक्शन। यहाँ पर ट्रेन शाम 5 बजे पहुँचती है और 5:15 पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 15 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का 25वां हॉल्ट सिरपुर कागज़नगर। यहाँ पर ट्रेन शाम 5:59 पर पहुँचती है और 6 बजे ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 1 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का 26वां हॉल्ट मंचिरियाल। यहाँ पर ट्रेन शाम 6:44 पर पहुँचती है और 6:45 पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 1 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का 27वां हॉल्ट काजीपेट जंक्शन। यहाँ पर ट्रेन रात 8:10 पर पहुँचती है और 8:12 पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 2 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का 28वां हॉल्ट सिकंदराबाद जंक्शन। यहाँ पर ट्रेन रात 10:40 पर पहुँचती है और 10:50 पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन 10 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का 29वां और अंतिम हॉल्ट हैदराबाद डेक्कन नामोपल्ली। यहाँ पर ट्रेन रात 11:15 पर पहुँचती है। दोस्तों, मैंने इस ट्रेन के किराए और किराए से संबंधित किसी भी प्रकार की कोई भी जानकारी इस वीडियो में नहीं दी है, लेकिन अगर आपको किराए और किराए से संबंधित किसी भी प्रकार की कोई भी जानकारी प्राप्त करनी है तो आप इंडियन रेलवेज़ के रिजर्वेशन काउंटर या फिर इंडियन रेलवेज़ के ऑफिशियल वेबसाइट IRCTC से आप क्लियर कर सकते हो कि आपका किराया क्या होगा जिस भी स्टेशन से आप इस ट्रेन में सफ़र करना चाहते हो। दोस्तों, अगर आपका इस वीडियो से संबंधित किसी भी प्रकार का कोई भी प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं उसका जवाब दूंगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा कि वीडियो कैसा था। एंड फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग द रेल यात्री चैनल एंड कीप सपोर्टिंग।